आज ही इन्फिनिक्स की एक मॉडल की प्राइस डिक्रीज़ हुई है, जो कि 8 GB 256 GB है। जैसे कि ये मैं बता रहा हूँ आपको, इन्फिनिक्स पोर्ट 40i 8 GB 256 GB, डुअल सिम, 1 ईयर वारंटी और 50 मेगापिक्सल बैक कैमरा है, 18 वाट का फास्ट चार्जर है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल है। इसकी प्राइस पहले थी 36,000 रुपये, अभी आपको सिर्फ और सिर्फ 32,000 में मिल जाएगा। 32,000 में ये आपको फ़ोन 8 GB 256 GB में इन्फिनिक्स का मिल जाएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।